अरे बच्चों, ये क्या बना रहे हो तुम ये? मिनी हाउस। अरे बड़े बड़े मिनी हाउस बना रहे हो। ओह देखो देखो बच्चों, कितना बड़ा मिनी हाउस बना दिया है दिलकुश ने तो। अरे देखो, और छोटू का देखो कितना छोटा बनाया है अभी तक तो। अरे जल्दी से बनाओ। अरे देखो बच्चों, इनको चॉकलेट मिलने वाली है। और देखो ये जेसीबी कौन लेगा? अरे दिलकुश को ये जेसीबी देते हैं, देखो ब्लॉक्स भरने के लिए काम आएगी। अरे ये देखो, दिलकुश ने तो कितना ऊंचा देखो टावर बना दिया है। ओहो देखो देखो बच्चों, कितना ऊंचा टावर बना दिया है दिलकुश ने तो। अरे देखो बच्चों, अरे ये ट्रैक्टर कौन लेगा? मैं ओहो छोटू को ट्रैक्टर दे देते हैं। देखो बच्चों, ओहो पुलिस की गाड़ी कौन लेगा? मैं अरे ये छोटू को दे देते हैं पुलिस की गाड़ी। अरे देखो बच्चों, अरे ये क्या कर दिया? अरे दिलकुश ने तो इतना बड़ा टावर बना दिया है। ओहो देखो बच्चों, अरे नीचे तो मिनी हाउस लगा दिए हैं, और ऊपर देखो कितना बड़ा टावर बना दिया है। अरे अभी तक देखो तुम्हारे पास कितने सारे ब्लॉक्स है। अरे छोटू जल्दी से बनाओ वरना आप हार जाओगे। अरे देखो, बना रहे हो? ओहो देखो बच्चों, छोटू बना रहा है। अरे ये क्या हो गया? अरे देखो बच्चों, ओहो, अरे ये दिलकुश का तो टूट गया है टावर ही। अरे देखो बच्चों, ये क्या हो गया है? और देखो छोटू का तो देखो अभी नया बना रहा है छोटू तो। और देखो दिलकुश का टावर तो टूट गया है। अरे देखो बच्चों, ओहो, अरे दिलकुश तो देखो फिर से बनाने लग गया है अब। और देखो ये ट्रेन कौन लेगा? अरे ये ट्रेन कौन लेगा जल्दी से ब्लॉक्स भरने के लिए? अरे छोटू को दे देते हैं ये ट्रेन। ओह देखो बच्चों, और देखो ये कितने बड़े बड़े टावर बना रहे हैं। अरे जल्दी से बनाओ। और देखो आपको मिनी हाउस भी बनाने हैं। अरे बस बना दी। मिनी बस बना दिया आपने? अरे देखो बच्चों, मिनी बस बना दिया इसने तो। अरे देखो कितनी ऊंची मिनी बस है ये तो। अरे छोटू, ये क्या कर दिया? इतनी बड़ी मिनी बस होती है क्या? हाँ। ओहो देखो बच्चों, कितनी बड़ी मिनी बस होती है। अरे छोटू, ये क्या बना रहे हो तुम? इसके अंदर क्या लगा रहे हो? मिनी हाउस। मिनी हाउस बना रहे हो? अरे बस के अंदर तो देखो मिनी हाउस बना रहे हैं। और देखो बच्चों, 8 टायर है बस के। ओहो, अरे दिलकुश, आप क्या बना रहे हो? बड़ा टावर। ब्लॉक्स टावर? अरे ब्लॉक्स टावर तो आप बना ही नहीं रहे हो। देखो, बना रहे हो। ओहो देखो, छोटू का कितना अच्छा ब्लॉक्स टावर बन गया। अरे ये क्या कर दिया तुमने? तो गिरा दिया है ब्लॉक्स ही। अरे देखो बच्चों, जल्दी से बनाओ। और देखो देखो, अरे ये क्या हो गया? ओहो देखो, छोटू का टावर। अरे तुम्हारा ये ब्लॉक्स मिनी हाउस तो टूट गया है। अरे देखो बच्चों, अब क्या हो गया? बना दूंगा। बना दो वापिस से। ओहो, फिर से बना रहा है देखो। अरे ये दिलकुश क्या कर रहा है? दिलकुश पे तो कुछ भी नहीं बन रहा है। अरे देखो बच्चों, कुछ भी नहीं बन रहा है। दिल बना रहा हो। ओह देखो बच्चों, जल्दी से बनाओ। अरे आप पे तो कुछ भी नहीं बन रहा है। और देखो, अरे आप इस ट्रैक्टर का इस्तेमाल तो कर ही नहीं रहे हो। देखो ये ट्रैक्टर तो आपको ऐसे ही दिया है मैंने, फिर जल्दी से इस ट्रैक्टर का भी इस्तेमाल करो। अरे देखो बच्चों, फिर से बनाने लग गया है। अरे छोटू, ये क्या कर रहे हो आप अब? ब्लॉक्स भर रहा हूँ। ब्लॉक्स भर रहे हो इस ट्रैक्टर में? अरे देखो बच्चों, अब इस ट्रैक्टर में ब्लॉक्स भर रहा है। अरे जेसीबी से भर रहे हो? ओहो देखो बच्चों, जेसीबी से ब्लॉक्स भर रहा है अब की बार तो। और देखो कितने अच्छे अच्छे मिनी हाउस बना दिया इन्होंने तो। अरे अरे देखो देखो, अरे छोटू, इसको कहाँ पर लेके जा रहे हो अब? मिनी हाउस बनाऊंगा। मिनी हाउस बनाओगे? अरे देखो बच्चों, यहाँ पर खाली कर दिए हैं छोटू ने ब्लॉक्स पूरे। अरे देखो देखो, अरे दिलकुश पे तो कुछ भी नहीं हो रहा है। देखो बच्चों, दिलकुश पे तो कुछ भी नहीं हो रहा है। देखो दिलकुश पे कुछ भी नहीं बन रहा है। और देखो छोटू ने तो यहाँ पर देखो मिनी बस ट्रेन बना दिया है। और देखो कैसे ब्लॉक्स ले आ रहा है। अरे फिर से खाली कर दिए हैं देखो ब्लॉक्स टावर। ओहो, अरे कितने सारे ब्लॉक्स टावर लेके आओगे छोटू? बहुत सारे। ओहो देखो बच्चों, बहुत सारे ब्लॉक्स टावर लेके आएंगे। अरे देखो कैसे भर के लेके जा रहा है छोटू। अरे ये क्या कर दिया छोटू? दिलकुश ने तो एक ही बार में। अरे ये क्या हो गया यार दिलकुश? फिर से टूट गया है आपका तो। अरे देखो बच्चों, फिर से टूट गया है दिलकुश का। और देखो छोटू, अरे छोटू छोटू क्या कर रहा हो? अरे छोटू, ब्लॉक्स बनाओ वापिस। ब्लॉक्स बना रहे हो वापिस से? अरे जल्दी से बनाओ छोटू। ओहो देखो बच्चों, अरे इससे आ जाऊंगा मैं। हार जाओगे? अरे देखो, आपको जीतना है छोटू, जल्दी से बनाओ। तू जीतेगा? अरे दिलकुश, आपने तो बनाया ही नहीं, कैसे जीतोगे आप? आप तो जीतोगे नहीं। देखो, जीत जाऊंगा। आप जीत जाओगे। ओहो देखो बच्चों, कैसे लगा रहा है छोटू। अरे छोटू ही जीत के मानेगा। अरे दिलकुश, तो दिलकुश आप हारने वाले हो क्या? जीतोगे आप? जीतूंगा। तुम ही जीतोगे? अरे देखो, ऐसा तो नहीं हो रहा है। देखो तुम तो नहीं जीतोगे।
अरे ये क्या कर दिया छोटू, तुमने तो इतना बड़ा टावर बना दिया है। अरे कहीं ये गिर नहीं जाए। अरे छोटू 2 टावर बनाओ। अरे छोटू ये गिर नहीं जाए, देखो। अरे छोटू ने कितना बड़ा, गिरने नहीं दोगे। अरे देखो बच्चों कितना बड़ा टावर बना दिया है। चलो छोटू के लिए एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अरे जल्दी से सब्सक्राइब करो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सब्सक्राइब।